हाँ, मछलियां अपने गलफड़ों गिल्स जैसे कचरा, परजीवी या बलगम को साफ करने के लिए खांस सकती हैं। यह श्वसन संबंधी सर्दी का संकेत होने के बजाय एक महत्वपूर्ण और अनैच्छिक सफाई प्रक्रिया क्लियरिंग मैकेनिज्म के रूप में कार्य करता है। हालांकि उनके पास फेफड़े नहीं होते हैं, लेकिन इस क्रिया में उनके गलफड़ों के माध्यम से पीछे की ओर पानी का तेजी से और जोरदार निकास शामिल होता है। जहां कभी कभार खांसना सामान्य है, वहीं बार बार खांसना तनाव, पानी की खराब गुणवत्ता या संभावित संक्रमण का संकेत देता है। ऐसे ही और तथ्यों के लिए कृपया सब्सक्राइब करें।